तो इस वक्त की बड़ी खबर मैं आप लोग को बताने जा रहा हूं। यहाँ पर देख सकते हैं कि बिहार इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2014 की मुख्य परीक्षा के उपरांत कोटिवार न्यूनतम अर्हतांक के आधार पर योग्य पाए गए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उनके लिए आयोग द्वारा टंकण आशुलेखन जांच परीक्षा शीघ्र आयोजित की जाएगी। टंकण आशुलेखन जांच परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु निम्नवत है। तो यहाँ पर लगातार आप लोग देख सकते हैं कि 1 नंबर में जो दिया गया है टंकण जांच परीक्षा अंग्रेजी एवं हिंदी के लिए आप लोग को कंप्यूटर पर ली जाएगी, तो ये एक अच्छी खबर है। और वहीं मैं बता दूं कि 2 नंबर हिंदी टंकण जांच परीक्षा में मंगल फंट के रेमिंगटन गेल कीबोर्ड का प्रयोग किया जाएगा। तो ये क्लियर कर दिया है विभाग ने, मैं उसका लाख लाख शुक्रगुजार करता हूँ। और ख़ास करके उन अभ्यर्थियों को जिन्होंने आज ट्विटर पर लगातार हंगामा मचाया, जिसके कारण आज देना ही पड़ा। ऐसा ही आप लोग मजबूती से लड़ें, हमारे उम्मीदों पर आप खड़े उतरे हैं। और 3 नंबर देख सकते हैं वहीं हिंदी टंकण जांच परीक्षा में अभ्यर्थियों को 30 शब्द प्रति मिनट गति की से 300 और शब्दों को 10 मिनट में टंकित करना अनिवार्य होगा। तो यहाँ पर सभी बिंदु दे दी गई है, आप लोग को लगातार दिखा रहे हैं। वहीं अंग्रेजी टंकण जांच परीक्षा टाइम्स न्यू रोमन फंट, यहाँ पर गौर से आप लोग देख लीजिए, नोट कर लीजिए कि क्यूरेटरी कीबोर्ड का प्रयोग किया जाएगा। तो ये आप लोग जाकर इसी पर आप लगातार मारिए। वहीं 5 नंबर अंग्रेजी टंकण जांच परीक्षा में 35 शब्द प्रति मिनट की गति से 10 मिनट में कुल 350 शब्दों का टंकित करना अनिवार्य होगा। तो लगातार आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिए, क्योंकि देखिए टंकण बहुत मायने रखेगा। यहाँ पर वही देख सकते हैं, क्योंकि 45,000 का भविष्य टीका है टंकण पे ही। वहीं 6 नंबर बिंदु आप लोग देख सकेंगे कि आंसू लेखन जांच परीक्षा में हिंदी श्रुति लेखन हेतु 80 शब्द प्रति मिनट की गति से कुल 320 शब्दों को 4 मिनट में आप लोग को, वहीं यहाँ पर थोड़ा सा कोष्ट में देख सकेंगे 1 मिनट अतिरिक्त समय प्रारंभ में लेखापन जांच डिटेक्शन लेख की अवधि में आयोग द्वारा उपलब्ध कराए गए नोटबुक में सांकेतिक लिपि में लिखना आवश्यक होगा। श्रुति लेखन लेखांश के टंकण हेतु कुल 20 मिनट। और वहीं दे सकते हैं पर 2 नंबर 2 मिनट अतिरिक्त समय टंकण प्रारंभ करने के पूर्व शुद्धि हेतु देय होगा। तो यहाँ पर 1 मिनट उसमें दिया गया और 2 मिनट जो है इसमें दिया गया है। वहीं देख सकते हैं कि अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि अद्यतन सूचना हेतु आयोग के वेबसाइट www.bssc.bis.nic.in का सतत अवलोकन करते रहें। यहाँ पर सचिव महाराज का यही 18 तारीख का जो सिग्नेचर है, मैं भी इसके लिए एक सिग्नेचर कर देता हूँ। और ये कहीं ना कहीं सही न्यूज आया। चलिए लाख लाख धन्यवाद सभी अभ्यर्थियों और ये सचिव महोदय का। उम्मीद करता हूँ कि जल्द ही ये वैकेंसी क्लियर होकर इंटर लेवल 2 आए। जय हिंद, जय भारत।